ये देखिए, ये गीजर का ठंडा आउटलेट, ठंडा पॉइंट ये जाएगा सीधे गीजर में। एंगल को यहाँ लगा दिया और पहले से गीजर लगाया हुआ था और कनेक्शन टाइम कर दिया और ये हो गया गर्म का लाइन। देखिए CPVC गर्म का लाइन यहाँ से लेकर यहाँ इंस्टॉल कर दिया। इसमें सिग्नल कसना बाकी है। कभी टाइल्स पे ओपन पाइप लगाया तो क्लैंप मारे और लाइन से क्लैंप मारे और एक टेरिंग को कस दे, हिलेगा नहीं। चक पर पॉइंट। थैंक यू दोस्तों।